अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। सर्दियां आ गई हैं और साथ लाई हैं वही पुरानी ज़िद्दी खांसी जो कभी छूटने का नाम ही नहीं लेती। कभी खुश्क खांसी जो गले को जलाए, कभी बलगम वाली जो सीने में जम जाए, कभी रातों की नींद उड़ा दे और कभी बात करते हुए भी सांस अटकने लगे। लेकिन परेशान ना हो, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ 15 आजमूदा खालिस घरेलू इलाज शेयर करने जा रही हूँ। ऐसे नुस्खे जो हमारे घरों के किचन में ही मौजूद होते हैं, मगर इनका सही इस्तेमाल बहुत कम लोग जानते हैं। ये नुस्खे इतने मुअस्सर हैं कि डॉक्टर भी हैरान रह जाएं। चले शुरू करते हैं। इलाज नंबर 1, शहद और अदरक का जादुई इलाज। प्यारे व्यूवर्स, अदरक को कुदरत ने सर्दियों के लिए ख़ास नेमत बनाया है। अदरक गले की जलन, सोजिश और खांसी को फ़ौरन आराम देता है। जब उसके साथ शहद शामिल किया जाए तो ये कुदरती शफा बन जाता है और इसको बनाने का तरीका भी नहायत आसान है। 1 चम्मच अदरक का रस निकालें, आधा चम्मच शहद डालें, सुबह निहार मुंह, रात सोने से पहले ये बस चाट लें। चंद ही दिनों में गले की खराश, खांसी और सीने की जकड़न सब खत्म हो जाएगी और साथ में अगर नीम गर्म पानी ले लें तो सबसे बेस्ट हो जाएगा। इलाज नंबर 2, शहद, लीमू और नीम गर्म पानी। यहाँ पे लेमन के समझेंगे कि शायद लेमन खांसी में नहीं यूज़ करना चाहिए, लेकिन यूज़ करने का एक तरीका होता है। ये नुस्खा ख़ास तौर पर खुश्क खांसी में बहुत फ़ायदा देता है। लीमू विटामिन सी से भरपूर होता है, शहद बैक्टीरिया ख़त्म करता है और नीम गर्म पानी गले को सुकून देता है। और इसके इस्तेमाल का तरीका है कि एक गिलास नीम गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा लीमू निचोड़ लें। अच्छी तरह हिलाएं और रोज़ाना सुबह पी लें। ये ना सिर्फ खांसी बल्कि खराश और नज़ले को भी रोकता है। अब चलते हैं इलाज नंबर 3 की तरफ। अदरक और दालचीनी का कहवा। ये कहवा सीने में जमी हुई बलगम को बाहर निकालता है। अदरक जिस्म को गर्म रखता है। दालचीनी एंटीबैक्टीरियल है। बनाने का तरीका: 2 कप पानी में अदरक के छोटे छोटे टुकड़े लेने हैं और दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा डालें। अब इसे थोड़ी देर पकने दें, 5 मिनट उबाल लें, बस 5 मिनट ही काफ़ी इसके लिए। फिर छान लें और चाहे तो 1 चम्मच शहद मिला लें। ये कहवा दिन में 2 बार पीने से ज़िद्द आराम आ जाता है, ज़िद्दी खांसी का भी। इलाज नंबर 4, लौंग का तेज़ असर वाला इलाज। लौंग में कुदरती जरासीम का अज्जा मौजूद है और इसका तरीका बहुत ही आसान है। 3 लौंग को हल्का सा भून लें तवे पर, 1 चम्मच शहद में मिलाकर दिन में 2 बार चाटें। लौंग को जब भून लेंगे बाद में इसे पीस लेना और शहद में मिला लेना है और दिन में 2 बार चाटें। ये गले की सोजिश और बलगम वाली खांसी के लिए बहुत बेहतरीन है। इलाज नंबर 5, मलट्ठी का कहवा। मलट्ठी तो चेहरे के लिए भी बड़ी ज़बरदस्त है और खांसी के लिए तो उससे भी ज़्यादा बेहतरीन है। मलट्ठी पुराने ज़माने से गले की दवाई तो समझी जाती है और इसके पकाने का तरीका भी नहायत आसान है। 1 कप पानी में मलट्ठी के चंद टुकड़े डालकर इसे उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तो छान लें और नीम गर्म पी लें। ये गले को नरम करता है और खांसी की शिद्दत को कम करता है। अब इलाज नंबर है 6, प्याज और शहद का मिक्सचर। ये शायद अजीब लगे मगर बहुत मुअस्सर है। प्याज में ऐसे अज्जा हैं जो गले की जलन को फ़ौरन ख़त्म करते हैं। एक दरमियानी प्याज का रस निकालें, इसमें 1 चम्मच शहद डालकर मिक्स करें। 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम। 2 दिन में ही खांसी में नुमाया फ़र्क महसूस होगा आपको। इलाज नंबर 7, लहसुन का कहवा। लहसुन में कुदरती एंटीबायोटिक खसूसियात होती हैं। लहसुन के 2 जवे पानी में उबालें, फिर इसमें शहद शामिल करें। ये कहवा सीने की जकड़न और इन्फेक्शन में बहुत मुफीद है। इलाज नंबर 8, तुलसी और शहद का कहवा। तुलसी के पत्ते एलर्जी और इन्फेक्शन से बचाते हैं। ये ख़ास तौर पर सर्दियों में नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के लिए बेहतरीन है। और इसको बनाने का तरीका ये है कि पानी में चंद तुलसी के पत्ते डालकर उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तो 1 चम्मच शहद मिलाकर पी लें। इससे आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। इलाज नंबर 9, हल्दी वाला दूध। ये रात के वक्त पीने के लिए बेहतरीन इलाज है। हल्दी एंटीसेप्टिक है और दूध जिस्म को सुकून देता है। 1 गिलास गर्म दूध करें और इसमें आधा चम्मच हल्दी डालें। रात सोने से पहले पिएं, सुबह गला हल्का, खांसी कम और नींद पुरसुकून आएगी आपको। इलाज नंबर 10, सौंफ और अजवाइन का कहवा। सौंफ हाजमा भी है और गले के लिए बेहतरीन है। अजवाइन सांस की नाली साफ़ करती है और इसका तरीका बहुत ही आसान है। 1 चम्मच सौंफ, आधी चम्मच अजवाइन पानी में उबाल लें, 1-2 उबाले दें और फिर छान लें। चाहे तो थोड़ा सा शहद भी मिलाकर इसे पी लें। दिन में 2 बार पिए, बलगम वाली खांसी में बेहतरीन है। इलाज नंबर 11, नमक वाले पानी के गरारे। ये पुराना मगर सबसे तेज़ असर करने वाला तरीका है। 1 गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच नमक डालें, गरारे करें दिन में 3 बार। ये गले की सोजन, खराश और खांसी सब दूर करता है। इलाज नंबर 12, भाप लेना। अगर खांसी के साथ नाक बंद हो या सीने में जमाव हो तो भाप लेना लाजमी है।
ایسا کریں، ایک پتیلی پانی رکھیں تو اس میں 2 چمچ اجوائن کا ڈالیں اور پھر اس کو بھاپ لیں۔ تولیے سے سر کو اچھی طرح سے ڈھانپ لیں اور 5 منٹ بھاپ لیں۔ چاہے تو پانی میں تھوڑا سا نمک بھی ایڈ کر لیں۔ یہ بلغم کو نرم کر کے آسانی سے باہر نکالتا ہے۔ علاج نمبر 13، سنترا اور شہد۔ وٹامن سی سردیوں کی کمزوری دور کرتا ہے اور مدافعتی نظام مضبوط بناتا ہے، اور اس کا طریقہ استعمال ہے کہ سنترے کے رس میں 1 چمچ شہد ملا کر صبح پی لیں۔ یہ قدرتی اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو کھانسی اور زکام دونوں میں فائدہ دیتا ہے۔ علاج نمبر 14، دال چینی اور شہد۔ دال چینی اینٹی وائرل خصوصیات رکھتی ہے اور اس کا طریقہ بہت ہی آسان ہے۔ آدھی چمچ دال چینی پاؤڈر کو 1 چمچ شہد میں ملا کر دن میں 1 بار کھائیں۔ یہ گلے کے انفیکشن اور الرجی کی کھانسی کے لیے بہت زیادہ مفید ہے، اور یہ بچوں کو بھی آرام سے دیں، کوئی مسئلہ نہیں اس میں۔ علاج نمبر 15، کلونجی اور شہد۔ آخری لیکن سب سے طاقتور علاج۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق کلونجی موت کے سوا ہر بیماری کی دوا ہے۔ اس کا طریقہ ہے کہ آدھی چمچ کلونجی پیس کر شہد میں ملا لیں، روزانہ صبح خالی پیٹ کھائیں۔ یہ ضدی کھانسی، الرجی، گلے کی خراش میں حیرت انگیز فائدہ دیتا ہے۔ پیارے ویورز، ان نسخوں کے ساتھ ساتھ چند باتوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ ٹھنڈا پانی اور برف والی چیزوں سے مکمل پرہیز کریں۔ دودھ دہی ایک ساتھ مت لیں۔ گھر میں ہوا صاف رکھیں، دھویں اور گرد سے بچائیں۔ گرم کپڑوں کا استعمال کریں اور گلے کو ڈھانپ کر رکھیں۔ پانی زیادہ پیئے تاکہ بلغم پتلا ہو کر آسانی سے نکل جائے۔ میری یوٹیوب فیملی، یاد رکھیں کہ گھریلو علاج قدرت کی نعمت ہے۔ یہ فوری شفا تو نہیں دیتے، مگر مسلسل کرنے سے حیرت انگیز نتائج دیتے ہیں۔ آپ 1-2 دن کی بجائے کم از کم 3 سے 5 دن باقاعدگی سے یہ ٹوٹکے آزمائیں، اور اگر کھانسی زیادہ پرانی یا بخار کے ساتھ ہو تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ قدرتی علاج اور میڈیکل احتیاط دونوں ضروری ہیں۔ آخر میں ایک چھوٹی سی دعا۔ اللہ ہم سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے، ہر قسم کی کھانسی، نزلہ، زکام اور تکلیف سے محفوظ رکھے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ مزید مفید گھریلو ٹوٹکے آپ تک پہنچتے رہیں۔ اللہ حافظ۔